Green upline split, blue split dilute, blue fisheries, violet fisheries, pa blue dilute upline, slaty fisheries, possible split pale fellow. ये सारे के सारी डीएनए फीमेल्स हैं। सीजन के स्टार्ट में बहुत सारी मादियां मर जाती हैं एग बाइंडिंग से, तो मैंने सोचा क्यों ना फीमेल्स इकट्ठी की जाएं जिनकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो। इनमें से कुछ हैं जो सिबलिंग्स हैं चैंपियन ब्लड लाइन्स के, जिसको चाहिए राब्ता करे। अक्सरियत बर्ड्स की उम्र 8 महीने से ऊपर है। तमाम की तमाम डीएनए फीमेल्स।